अस्सलामुअलैकुम। मैं आपका मेज़बान हकीम मोहम्मद रिजवान अरशद। ये जो पौधा आप देख रहे हैं, इस पौधे को बांसा कहा जाता है और इसका बोटानिकल नेम है एडहाटोडा वसिका। इसे वसाका मालाबार नट भी कहा जाता है। व्यूअर्स, इस पौधे का अरबी नाम जो है वो हशियतुस्सुआल है और आम ज़बान में इसको बैंकड़ या बैकड़ कहा जाता है। इसका पौधा जो है वो आधा गज से लेकर 2 गज तक तकरीबन बुलंद होता है। इसकी शाखें बहुत ज़्यादा होती हैं। अगर आप पौधे पर गौर करें तो इसकी शाखें जड़ से ही निकलती हैं जो सीधी ऊपर को जाती हैं और इसके पत्ते आम के पत्तों के मुशाबा होते हैं और बहुत नरम नाजुक होते हैं, मगर जायका इसका कड़वा और बहुत तलख होता है। व्यूअर्स, फूल इसके बहुत खूबसूरत होते हैं और सफ़ेद कलर के होते हैं और गुच्छों की शक्ल में लगते हैं और फूल के निचले हिस्से में शरीनी सी पाई जाती है और शहद की मक्खियाँ अमूमन इस शरीनी को चूस कर उससे अपना शहद भी तैयार करती हैं, क्योंकि आपको पता है कि शरीनी जो है वो शहद की मक्खियों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है और शहद बनाने के लिए उनको इसकी ज़रूरत पड़ती रहती है। तिब के मुताबिक इसका मिजाज गर्म खुश्क है। बाद लोग इसे गर्म तर और सर तर भी कहते हैं। इसके फूलों को ज़्यादातर सर्द ही बयान किया जाता है। इसके अहम तरीन अफ़ाल इस पौधे के हैं या इस पौधे को जिस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसमें मुखरज बलगम है। ये यानी बलगम को खारिज करता है, जमी हुई बलगम को फेफड़ों में से खारिज। दाफ़े तशन्नुज है, सांस की नालियों का जो तशन्नुज होता है, स्पैज़म होता है, ये उसको ख़त्म करता है। इसके नुफ़ा ख़ास में ये दमा और खांसी में मुफीद है और मुदर्रे हैज़ भी है। इसकी इसलाह करने के लिए इसके साथ मिर्च स्याह और शहद का इस्तेमाल किया जाता है और तिब्बी कुतब में कोई इसका ख़ास बदल दर्ज नहीं है। नाज़रीन, इसकी मिकदार खुराक जो है पत्ते और जड़ सफूफ करके 2 से 3 माशा तक इस्तेमाल किए जाते हैं और जुशांदा और खसांदा में इसको 5 माशा से लेकर 1 तोले तक इस्तेमाल किया जा सकता है। बांसा के पौधे को जड़ समेत जलाकर उसका नमक भी हासिल किया जाता है जो कि सीने में से बलगम को निकालता है, दमा और खांसी में मुफीद है। नाज़रीन, इसमें जो अहम तरीन अज्जा पाए जाते हैं उसमें वेसिसिन और वेसिसिनोन होती है और उनका काम थियोफाइन की तरह ही है। वो ब्रोंकोडायलेटर की तरह काम करते हैं, सांस की नालियों के स्पैज़म को खोलते हैं। इसके पत्ते, टहनियाँ और फूल इसका जुशांदा बनाकर खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और दमा में इस्तेमाल किया जाता है। ये पौधा फ्लावरिंग पे है। इसकी पहले भी मैं एक वीडियो शेयर कर चुका हूँ। मारगला ट्रेल 5 पे मैंने वो बनाई थी। उस पौधे के ऊपर उस टाइम पर फ्लावर्स नहीं थे। ये पौधा फ्लावर्स पे है और ये आपको फ्लावर्स किसके नज़र आ रहे हैं। फ्लावर्स के ज़रिए पौधे की आइडेंटिफिकेशन और आसान हो जाती है। ये पौधे को आप पहचान लें। इस पौधे में ऐसी खसूसियत पाई जाती हैं जो सांस की नालियों को खोलती हैं और सीने में जमा हुआ बलगम आहिस्ता आहिस्ता निकलने लग जाता है। ये खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और दमे के लिए बहुत मुफीद है। ये पौधा शुगर को भी बॉडी में कम करता है। नाज़रीन, ये पौधा पाकिस्तान में आम पाया जाता है और ये जिस पौधे की मैं वीडियो बना रहा हूँ ये पौधा रावल डैम इस्लामाबाद के किनारे पर बहुत ज़्यादा लगा हुआ है और यहीं पे मैंने ये वीडियो बनाई है। तो कुछ नॉलेज था जो आपके साथ शेयर किया है। उम्मीद है ये मेरी वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।